कि रिचार्ज नहीं है तो आप कहीं बाहर कॉल नहीं कर सकते हैं, किसी को आउटगोइंग जैसे बंद रहता है, लेकिन इनकमिंग हमेशा फ्री रहता है। हाँ। इनकमिंग आता है और लाइफ टाइम दे देता था, लाइफ टाइम फ्री रहता था। बताइए, अब पहले हम लोग 10 रुपये 5 रुपये कूपन लेते थे, 5 महीने 6 महीने चला लेते थे। आपकी मर्जी है, यूज करिए या ना यूज करिए, रिचार्ज है बचा हुआ। लेकिन अभी क्या है, 300 रुपये का 400 रुपये का रिचार्ज करिए, 28 दिन का ही देगा, एक ही महीना का। कभी महीना दिन का नाम हो, लेकिन 28 दिन ही होता है। अब मजबूरी में सबको कराना पड़ता है, क्योंकि जरूरी रहता है। और अभी आदमी की सब्जी इतना महंगा है, 80 रुपये किलो, आदमी रिचार्ज में इतना पैसा चल जाता है कि आदमी खा पी भी सही से नहीं पाता है। क्या बोलेगा, यहाँ पे व्यवस्था नहीं। अगर सब जनता लोग अगर एकजुट हो जाएगा ना, और सब जनता लोग अगर 5 महीना तक किसी भी हाल में अगर सिम कार्ड बंद कर देगा, मतलब बात रिचार्ज नहीं करेगा ना, तो इन लोग का भट्टी बैठ जाएगा। देखिए, ये सिर्फ एक छोटा सा गांव वाले से नहीं होगा ना, प्रॉपर है। ये लोग क्या है, अभी देखिए, जितना गांव वाले उससे ज़्यादा जो शहर वाले हैं, जो बिजनेस में हैं, अच्छे खासे, जिसको जो बाहर कमा रहे हैं, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता है। कोई फर्क नहीं पड़ता है, आम जनता को फर्क पड़ता है, जो गरीब है। ये फर्क उसी को पड़ता है, जैसे कि हम जैसे लोग नॉर्मल हैं, उसको पड़ता है। अभी हम अभी हम भी 2-3 बार रिचार्ज हुआ 350 का। बताइए तो कितना खर्चा